हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका टेक्निकल पर यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो हम करने वाले हैं प्रोडोट कंपनी की तरफ से आने वाले एक कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग। दोस्तों अगर आप एक सस्ता सा कीबोर्ड लेने की सोच रहे हो तो ये कीबोर्ड आपके लिए बेस्ट रहेगा। दोस्तों ये वाला कीबोर्ड बहुत ही ज़्यादा यूज किया जाता है और अगर आपके घर में कोई कम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहा है तो भी ये कीबोर्ड आपके लिए बेस्ट रहेगा टाइपिंग करने के लिए। दोस्तों मैंने इस कीबोर्ड को ऑफलाइन दुकान से 250 रुपये में ख़रीदा है और मुझे ये 1 साल की वारंटी के साथ मिला है। दोस्तों अगर आप इस कीबोर्ड को ऑनलाइन ख़रीदोगे तो वहाँ पर आपको ये महंगा मिलेगा। अमेजोन पर इसका जो प्राइस दिया गया है अब वो 330 रुपये दिया गया है और फ्लिपकार्ट पर जो इसका प्राइस दिया गया है वो 400 के आसपास दिया गया है। तो मैं आपको एक सलाह देता हूँ कि आप इसको ऑफलाइन दुकान से ही ख़रीदना, क्योंकि वहाँ पर आपको ये सस्ता पड़ेगा। तो दोस्तों ये वाला कीबोर्ड कुछ इस तरीके के पैकेट के अंदर हमें मिलता है। आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है प्रोडोट और यहाँ पर लिखा है प्राउड टू बी ए फर्स्ट मेड इन इंडिया। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है स्टैंडर्ड कीबोर्ड और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है 1 ईयर वारंटी और यहाँ पर लिखा है मॉडल चॉइस। तो फ्रंट पर कुछ इस तरीके से ये दिया गया है। अगर इसके पीछे की साइड देखें तो पीछे की साइड आप देख सकते हो यहाँ पर भी प्रोडोट कुछ इस तरीके से लिखा है। यहाँ पर इसका आइकन बना हुआ है, यहाँ पर स्टैंडर्ड वायर कीबोर्ड लिखा हुआ है और यहाँ पर मॉडल चॉइस लिखा हुआ है और उसका जो मॉडल नंबर है वो है चॉइस KB207S। तो आप देख सकते हो इसका ये मॉडल नंबर दिया गया है। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पर कुछ इस तरीके से ये दिया गया है। आप देख सकते हो यहाँ पर ये भी दिया गया है कि ये कब पैक हुआ है। तो यहाँ पर दिया गया है 1/2023, तो ये पहले महीने 2023 में पैक हुआ है। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पर आप इसे किस किस में यूज कर सकते हो। उसके बाद आप देख सकते हो इसे विंडो में, एप्पल में और इस तरीके से जो आइकन बना हो इसमें आप इसे यूज कर सकते हो। और यहाँ पर कुछ इस तरीके से दिया गया है। अगर इधर की साइड देखें तो आप देख सकते हो यहाँ पर कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है। अगर आप इधर की साइड देखो तो इस तरीके से लिखा हुआ है और इधर भी कुछ इस तरीके से लिखा हुआ है। तो दोस्तों चलो करते हैं इसे ओपन। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का एक कीबोर्ड निकलता है और डिब्बा है खाली, से रखते हैं साइड। तो चलो इसे पन्नी से बाहर निकालते हैं। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो कुछ इस तरीके का एक कीबोर्ड है। यहाँ पर लिखा हुआ है प्रोडोट। उसके आपको मैं बटन भी दिखा देता हूँ कि किस टाइप के बटन है। आप देख सकते हो अगर इसके बैक साइड में देखें तो देखते हैं चलो क्या लिखा हुआ है। उसके बाद आप देख सकते हो आप इस तरीके से निकाल भी सकते हो। यहाँ पर भी ये दिया गया है। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है। यहाँ पर ये प्रोडक्ट कुछ लिखा हुआ है और कुछ इस तरीके से यहाँ पर लिखा हुआ है मेड इन इंडिया और यहाँ पर कुछ ये इस तरीके से लिखा हुआ है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर ये भी लिखा हुआ है कि ये कब पैक हुआ था, तो 1/2023 में। तो चलो इसके वायर को देखते हैं कि कितना लंबा ये वायर है। दोस्तों वायर की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। तो इसका दोस्तों जो इसका वायर है ये 1.5 मीटर के आसपास है। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर 3 लाइट भी दी गई है। दोस्तों ये कीबोर्ड मुझे तो बहुत ही बेस्ट लगा, आप भी इसे खरीद सकते हो। तो फ्रेंड्स वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो फ्रेंड्स मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।